Come in. Come in. Come in. Who's there? Come in. Oh, come inside. What happened? What happened? Your baby is ill? Please sit down. Please have a seat. Please. Let me close the door. Wait. What? Mickey Mouse is ill? Show me, please. Yeah, give it to me. Oh my God. Oh no. Oh no, I think she has fever. Yeah, hold it. Hold it, Eileen. What is this, Eileen? Tiger balm. Yeah, we have to apply some tiger balm. Please apply some tiger balm. Tiger balm, okay? Here? Yes. Okay, tiger balm, okay? Yeah. Tiger balm, okay? Oh, मुझे लगता है आपको भी फीवर है, Eileen. You're also ill. Yeah? Let me give you some medicine. Oh, cough है. Oh, ho, ho. Open your mouth. Open your mouth. Yeah. ये आपने स्प्रे करना है, ठीक है? जी, टाइगर बाम भी आपको लगाती हूँ. इधर दी. आपको बहुत कफ है. सही आप कह रही हैं. और ये ड्रॉप्स हैं. ये भी आपने पीने हैं. ओपन योर माउथ. ठीक है. और ये मेडिसिन है आपने. ये आपने पीनी है 2 times, ओके? पैनाडोल. ये आपने 2 times पीनी है, ओके? एंड ये आपने जब रात को आपने अपना फीडर बनाना है तो उसमें डाल के ये पीना है, ठीक है? समझ आ गई है आपको? और ये आपने, जी बहुत कफ है आपको, ये आपने नोज़ी में स्प्रे करने हैं, ठीक है? नोज़ी में स्प्रे कैसे करेंगी आप? यस, वेरी गुड, वेरी गुड. ठीक है. और ये प्रोकोलिक के ड्रॉप्स हैं, ठीक है? ये आपने अपने बेबी को पिलाने हैं, मिकी माउस को, ताकि वो ठीक हो जाए. सही है. अब मैं आपके लिए मेडिसिन लाती हूँ और आपने अपने बेबी को मेडिसिन देनी है. जी. या वेरी गुड. अब ये आपने कुछ मेडिसिन दी. ये बेबी को भी खिलाएं और खुद भी आपने मेडिसिन लेनी है. नहीं नहीं, इसमें पानी डाल के मेडिसिन लेनी है. पानी के साथ मेडिसिन लें. मेडिसिन लें. ओह बहुत कफ है. ये ले मेडिसिन. ओहो हो. फ्लू भी है आपको? कैसे है फ्लू आपको? दिखाएं. कैसे है फ्लू? एलिन, एलिन आपको फ्लू है? कैसे है फ्लू? दिखाएं. फ्लू कैसे है आपको? ओहो हो, बहुत फ्लू है. रुके, मैं फ्लू के लिए भी आपको ड्रॉप्स देती हूँ. जी जी जी. ये देखें, ये फ्लू के लिए ये ड्रॉप्स हैं आपके, ठीक है? ये ड्रॉप्स जो हैं आपने अपनी नोज़ी में डालने हैं, आपका फ्लू ठीक हो जाएगा. और ये ग्रीन वाली मेडिसिन आपने फ्लू के लिए लेनी है. ये वाली लेनी है, ब्राउन वाली मेडिसिन, ठीक है? ये ब्राउन, ये खा लें. ये फ्लू के लिए अच्छी है, खाएं. वेरी गुड. पानी भी ऊपर से पिए. पानी भी पी लें. पानी पिए मेडिसिन के ऊपर से. ये लें. बैठ जाए. सिट डाउन. सिट डाउन एलिन. पानी है? जी जी पानी है. बेबी आपका ठीक हो गया है? माय गॉड. क्या बेबी? ओहो, इसको तो चोट लग गई है. इधर आए. अब इसको बैंडेज भी करना पड़ेगा. बैंडेज करें? चलें, बैंडेज इसको मैं कर देती हूँ. आप ये लें. ये सारी मेडिसिन मैंने इसमें नोट कर दी है, ठीक है? आपने ये सारी मेडिसिन लेनी है, अपने बेबी को भी देनी है, ठीक है? और ख़ुद भी खानी है. ओके ओके. कफ के लिए मेडिसिन इसमें लिख दी है. ये आपने जानना है फार्मेसी से. ये सारी मेडिसिन लेनी है अपनी बेबी के लिए. ओके. नाउ बाय बाय. जाएं बाहर से मेडिसिन लेके आएँ सारी. बेबी के लिए भी मेडिसिन लेके आएँ. जाएं बाहर. ये ले लें. ये प्रिस्क्रिप्शन ले लें एलिन. प्रिस्क्रिप्शन तो लेके जाएं ना एलिन. बाहर जाएं, मेडिसिन ये वाली लेके आएँ. जाएं बाहर से लेके आएँ.